Good morning, student. Myself, Professor Gada KSS from SND College of Engineering and Research Center, EULA. So, student, we are learning the final year subject, that is the solar and wind energy. So, from that subject, from up to the last lecture, we have learned some topics from unit number 3, that is the solar photovoltaic and its application. So, let's see which topic we have seen and which topic we have to learn in the today's lecture. So, the topic we have learned up to the last lecture, that's are forming the PN junction solar cell and its application. Second one, structure of solar cell, types of solar modules, PV array, solar cell equations, fill factor and maximum power, equipment used in the solar photovoltaic plants. And in the last lecture, we have seen the regulated power supply. What is the regulated power supply, how to use that and how to achieve that regulated power supply. So, last topic remain from the unit number 3, that is nothing but the power conditioning equipments, that are the inverter and regulator. So, what is the invert power conditioning equipments and how inverter and regulator are working, that we are going to see in the today's lecture. So, let's see what is the rectifier. So, rectifier is an electrical device used to convert alternating current into the direct current. That means a rectifier is a device which is used to convert AC current into DC current. It can be full wave rectifier as well as half wave rectifier with the help of transformer by a bridge circuit, otherwise center tapped secondary window. However, the rectifier output can be variable. That means all of you understand rectifier means what? It is a device, electrical device, which convert AC current into DC current. And it may be halfway or full wave rectifier. Next one, filters. So why that filters are required or what is a filter, that we will see. A filter in a regulated power supply is mainly used for leveling the AC differences from corrected voltages. Rectifiers are classified in 4 types, namely capacitor filters, inductor filters, LC filters and RC filters. So that's are the 4 types of the filters. Next one, voltage regulator. That point we have to see, voltage regulator. Voltage regulator in the regulated power supply is essential for keeping a steady DC output voltage by supplying the load regulation as well as the line regulation. That means 2 types of voltage regulators are there, load regulator or line regulator. For this reason, we can employ regulators like a zener, transistor, then other 3-terminal integrated regulators. That's are the voltage regulators are there. All of you understand that? So, in the voltage regulator, 2 types of regulators are there. First one, load regulators, and second one, line or source regulation. So, load regulation means what? The load regulation is also known as a load effect. This can be defined as whenever the load current alters from the lowest to highest value, then the output of the regulated voltage will be changed. Okay? That means what? The output will be changed. That means minimum to high or high to minimum. This can be calculated by using the equations. So, equations are not here. We will see in the details. Then second one, line or source regulation. So, in the power supply block diagram, the input voltage is 230 volts that we have seen in the last lecture, 230 volts. However, in practice, there are significant difference between the AC supply mains voltage. As this mains supply voltage is out input to the normal power supply, the bridge rectifiers filtered outputs is approximately directly proportional towards the AC main voltage. All of you understand that? So, 2 types of voltage regulators are there, load regulation and line regulation. So, how much good or bad that regulated power supply device, आपका जो regulated power device है वो कितना अच्छा या खराब है उसके performance parameters से चलता है. On the basis of we can select the best voltage regulator device. इसके performance parameters के basis पे हम लोग एक अच्छा voltage regulator device को select कर सकते हैं. ठीक है, select करने का मतलब है कि आप
को अगर पता चल जाए कि परफॉर्मेंस पैरामीटर इसका कैसा है तो उसके अनुसार इसको मार्केट से खरीद सकते हो। ठीक है, तो आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। देयर आर फॉलोइंग पैरामीटर इम्पॉर्टेंट पैरामीटर ऑफ पावर सप्लाई। ये जो है तीन इसका परफॉर्मेंस पैरामीटर है, जिसमें पहले हम लोग पढ़ेंगे लोड रेगुलेशन, दूसरा होता है लाइन रेगुलेशन और तीसरा होता है रिपल रिजेक्शन। तो ठीक है, सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं लोड रेगुलेशन। इसका एक्चुअल नाम होना चाहिए वोल्टेज लोड रेगुलेशन इसका नाम होना चाहिए। ठीक है, कोई बात नहीं, लोड रेगुलेशन पहले पढ़ते हैं हम लोग। तो इसको हमने डिफाइन किया है, द चेंज इन आउटपुट वोल्टेज व्हेन द लोड करंट इज चेंज्ड फ्रॉम नो लोड टू फुल लोड वैल्यू इज नोन एज लोड रेगुलेशन। ठीक है, अब कह रहा है क्या कि द चेंज इन आउटपुट वोल्टेज व्हेन द लोड करंट इज चेंज्ड फ्रॉम नो लोड टू फुल लोड वैल्यू इज नोन एज लोड रेगुलेशन। इसका मतलब क्या है कि आपका जो डिफरेंस है, या एक लाइन में ऐसे समझो कि लोड रेगुलेशन जो होता है नो लोड और फुल लोड के डिफरेंस को बोला जाता है। अब यहाँ पे समझने वाला ये बात है कि नो लोड वोल्टेज क्या होता है और फुल लोड वोल्टेज क्या होता है। फिर से मैं बता देता हूँ, लोड रेगुलेशन को आप शॉर्टकट में ऐसे भी बोल सकते हो कि लोड रेगुलेशन जो होता है ये एक डिफरेंस है नो लोड वोल्टेज और फुल लोड वोल्टेज का। अब नो लोड वोल्टेज क्या है वो समझो। सपोज करो कि ये कोई मोबाइल चार्जर है आपका, ये कोई आपका मोबाइल चार्जर है। इस मोबाइल चार्जर के अंदर में जो डिवाइस लगा हुआ है उसको हम लोग रेगुलेटेड पावर सप्लाई बोलते हैं। उसके अंदर में जो सर्किट है उसको रेगुलेटेड पावर डिवाइस बोलते हैं। ठीक है, डिवाइस बोलते हैं। और इसके इनपुट को हम लोग 220 वोल्ट दे रखे हैं, यानी कि इसको बोर्ड में कनेक्ट किए हैं, इलेक्ट्रिक बोर्ड में, घर में जो बोर्ड है उसमें कनेक्ट किए हुए हैं। 220 वोल्ट इसमें इनपुट आ रहा है और ये चार्जर अभी ऑन कंडीशन में, स्विच को आपने वहाँ पे ऑन कर रखा है। ठीक है, तो यहाँ पे दो कंडीशन हो सकता है, या तो आप यहाँ पे मोबाइल को चार्ज कर रहे होगे यानी कि मोबाइल कनेक्टेड होगा। ठीक है, या फिर यहाँ पे मोबाइल कनेक्टेड नहीं होगा यानी कि चार्जर से आपका आउटपुट में, चार्जर के आउटपुट में या तो मोबाइल कनेक्टेड हो सकता है या नहीं हो सकता। मान लो यहाँ पे कनेक्टेड है, अगर चार्जर कनेक्ट मोबाइल कनेक्टेड है चार्जर से तो इसको फुल लोड वोल्टेज VFL बोलेंगे। या दूसरा एक कंडीशन ये हो सकता है कि यहाँ पे मोबाइल कनेक्टेड नहीं होगा तो उसको हम लोग VNL यानी कि नो लोड वोल्टेज बोलेंगे। या ओवरऑल ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर रेगुलेटेड पावर सप्लाई है वहाँ पे लोड कनेक्टेड है तो हम लोग को VFL मिलेगा। क्या मिलेगा? VFL, लोड जब कनेक्टेड होगा तो। या दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि ये लोड यहाँ पे कनेक्टेड नहीं है तो उस कंडीशन में VNL मिलेगा। दोनों कंडीशन हमारे पास है, आया बात समझ में? सो बहुत बार ऐसा होता है कि मोबाइल चार्जिंग के दौरान हम लोग चार्जर को लगा देते हैं बोर्ड में और उस समय मोबाइल को कनेक्ट नहीं है, स्विच ऑन रहता है, चार्जर आप लगा दिए हो बोर्ड में, ऑन करके रखे हो बट मोबाइल कनेक्टेड नहीं किए हो, तो उस केस में जो वोल्टेज मिलेगा नो लोड। नो लोड का मतलब क्या है? यहाँ पे लोड का काम कौन कर रहा था? मोबाइल। तो मोबाइल तो कनेक्ट नहीं किया तो उस समय वोल्टेज मिला नो लोड। दूसरा केस हो सकता है कि आपने चार्जर को ऑन रखा है और उस केस में आपने मोबाइल कनेक्ट कर रखा है तो फिर उस समय जो वोल्टेज मिलता है उसको हम लोग फुल लोड वोल्टेज बोलते हैं। अब इन दोनों का जो डिफरेंस होता है VNL माइनस VFL, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है इसी को हम लोग लोड रेगुलेशन बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? लोड रेगुलेशन बोलते हैं, दोनों का डिफरेंस। अब कहोगे कि सर ये क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, तो होता क्या है वो भी समझो। आइडियल जो वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट्स होता है, आइडियल वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट में VFL का वैल्यू इक्वल होता है VNL के वैल्यू के, या VNL का वैल्यू VFL के बराबर होता है। लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है, प्रैक्टिकली थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस होता है। जब आप चार्जर को लगा के रखे हो तो मान लो ये जब चार्जर को, बिना चार्जर का है, जब VNL वोल्टेज है तो मान के चलो 5 वोल्ट DC सप्लाई है, और जब चार्जर कनेक्ट कर देते हो तो हो सकता है उस समय इसका वोल्टेज हो जाएगा 4.95 वोल्ट।
यानी कि आप जब चार्जर को कनेक्ट किए तो वोल्टेज का वैल्यू आपका क्या हो गया, घट गया। तो प्रैक्टिकली ऐसा होता है कि नो लोड वोल्टेज के केस में वोल्टेज एकदम बिल्कुल सही आता है, जब लोड दे देते हो फुल लोड का केस होता है तो वोल्टेज थोड़ा सा घट जाता है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस आया 5 - 4.95, जो भी यहाँ पर डिफरेंस आएगा वोल्टेज का, वही आपका क्या हो जाएगा, लोड रेगुलेशन हो जाएगा। चलिए इसका ये फार्मूला रहा, इसको देख लीजिएगा। VNL को हमने यहाँ पर नो लोड वोल्टेज लिखा है और VFL को फुल लोड वोल्टेज लिखा है। फिर इसको इसका जो पैरामीटर्स है इसको हम लोग परसेंटेज में भी कैलकुलेट करते हैं। कहने का मतलब है लोड रेगुलेशन को हम लोग परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे। तो परसेंटेज लोड रेगुलेशन निकालते हैं, जिसका फार्मूला हो जाता है VNL माइनस VFL डिवाइडेड बाई VFL इंटू 100। चूँकि परसेंटेज है तो 100 से आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा। और जो आइडियल रेगुलेटर सर्किट्स होता है, जो आइडियल रेगुलेटर सर्किट होता है उसका लोड रेगुलेशन का वैल्यू जीरो होता है। हमने यहाँ पर लिखा है फॉर एन आइडियल पावर सप्लाई द परसेंटेज लोड रेगुलेशन शुड बी इक्वल टू जीरो। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। हो सकता है कि आप लोग को एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे, आइडियल वोल्ट पावर सप्लाई का जो परसेंटेज लोड रेगुलेशन होता है वो जीरो होता है, लेकिन प्रैक्टिकल का रेगुलेशन जीरो नहीं होता। क्यों जीरो होगा, तो अभी कुछ देर पहले हम बताएं। मान लो VNL का वैल्यू, नो लोड वोल्टेज आपका 5 वोल्ट है और VFL का वैल्यू मान लो ये भी आ गया 5 वोल्ट। अब जब रेगुलेशन निकालोगे, लोड रेगुलेशन निकालोगे, तो क्या आएगा वैल्यू, या परसेंटेज लोड रेगुलेशन निकाल लो। परसेंटेज लोड रेगुलेशन निकालोगे तो ये वाला फार्मूला लिखोगे, यहाँ पे VNL का वैल्यू 5 वोल्ट है, VFL का वैल्यू 5 वोल्ट है डिवाइडेड बाय VFL, VFL का वैल्यू भी 5 वोल्ट है। 5 - 5 क्या हो जाएगा, 0/5, ये जीरो वैल्यू आ जाएगा। यानी कि आप यहाँ से देख सकते हो, यही बात हमने लिखा है कि आइडियल पावर सप्लाई में जो परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन होता है वो जीरो होता है, बट प्रैक्टिकल जो वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट्स होता है उसमें ये वैल्यू जीरो नहीं होता, बट कम से कम होना चाहिए। जितना कम से कम होगा उतना ही अच्छा उसका परफॉर्मेंस होगा। आया बात समझ में, ठीक है। तो परफॉर्मेंस पैरामीटर का दूसरा टॉपिक है हमारा लाइन रेगुलेशन, और इसको हम लोग सोर्स रेगुलेशन SR भी बोलते हैं। थोड़ा सा इसको भी समझते हैं। हमने यहाँ पे इसके बारे में लिखा है, ड्यू टू चेंज इन इनपुट वोल्टेज देयर विल बी चेंज इन आउटपुट वोल्टेज। कहने का मतलब क्या है कि मान लो ये कोई रेगुलेटेड पावर सप्लाई है, तो अगर इनपुट में कोई इनपुट वोल्टेज इसका चेंज करता है तो आउटपुट वोल्टेज भी क्या होता है, चेंज होता है। या किसी नॉर्मल सर्किट्स में भी हम लोग देखते हैं कि इनपुट वोल्टेज चेंज होता है तो आउटपुट वोल्टेज चेंज होता है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। द लाइन रेगुलेशन रिप्रेजेंट द चेंज इन आउटपुट वोल्टेज पर यूनिट चेंज इन इनपुट वोल्टेज। लाइन रेगुलेशन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो चेंज इन आउटपुट वोल्टेज पर यूनिट चेंज इन इनपुट वोल्टेज। कहने का मतलब क्या है कि लाइन रेगुलेशन इक्वल टू डेल वी नॉट बाई डेल वी आई। डेल वी नॉट क्या है, तो डेल वी नॉट है, वी नॉट इक्वल टू हमने लिखा है कि वी नॉट एफ माइनस वी नॉट आई। मतलब क्या है कि आउटपुट वोल्टेज का ये आउटपुट जो वोल्टेज है वो कितने से चेंज हो रहा है, आउटपुट वोल्टेज कितने से चेंज है हो रहा है। इसका मतलब ये है कि समझो, इसको थोड़ा डिटेल्स में समझते हैं कि मान लो आपका इनपुट वोल्टेज यहाँ पे पहले से 220 वोल्ट था, ठीक है। अब ये चेंज होके कितना हो गया, 230 वोल्ट हो गया, तो इनपुट वोल्टेज तो चेंज हुआ। 220 वोल्ट पे समझोगे, 220 वोल्ट पे यहाँ पे इसका वोल्टेज था 5 वोल्ट, क्लियर है। जब 220 वोल्ट था तो आउटपुट 5 वोल्ट था, अब इनपुट 230 वोल्ट हो गया, यानी कि 10 वोल्ट से बढ़ गया, तो इसका आउटपुट वोल्टेज हो गया 5.5 वोल्ट। यानी कि इनपुट जब चेंज हुआ तो आउटपुट वोल्टेज भी क्या हो गया, चेंज हो गया। तो यहाँ पे अगर डेल वी आई निकालोगे, डेल वी आई मतलब चेंज इन इनपुट वोल्टेज निकालोगे, तो क्या लिखोगे, 230 वोल्ट माइनस 220 वोल्ट। मान लो आपसे किसी ने पूछ दिया कि इनपुट वोल्टेज कितने वोल्ट से चेंज हो रहा, तो आप इसी तरीके से निकालोगे, 230 वोल्ट माइनस 220 वोल्ट, तो ये कितना आ जाएगा, 10 वोल्ट। तो ये जो डेल वी आई का वैल्यू है आ गया ये 10 वोल्ट। वैसे ही आउटपुट वोल्टेज आपका चेंज कितना हुआ, तो डेल वी नॉट कितना निकालोगे, तो 5.5 माइनस 5, यानी कि 0.5 वोल्ट से आपका चेंज हो गया। आया बात समझ में। अब इस फॉर्मूला में आप लोग देखोगे क्या, वी नॉट इक्वल टू हम वी नॉट एफ लिखे, यानी कि ये फाइनल आउटपुट वोल्टेज है, फाइनल आउटपुट वोल्टेज है, और इसको हम लोग इनिशियल
इनिशियल आउटपुट वोल्टेज बोल रहे हैं, यानी कि इस एग्जांपल में इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इनिशियल आउटपुट वोल्टेज बोलेंगे, इनिशियल आउटपुट वोल्टेज वी नॉट आई लिखेंगे, और ये फाइनल आउटपुट वोल्टेज है जो चेंज होके हुआ, तो इसको वी नॉट एफ लिखेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे वी नॉट एफ मतलब फाइनल 5.5 हो गया और इनिशियल मतलब 5 वोल्ट हो गया। आया बात समझ में? वैसे ही डेल वी आई को हमने डिफाइन कर रखा, डेल वी आई इक्वल टू लिखा वी आई एफ माइनस वी आई आई, मतलब ये फाइनल इनपुट वोल्टेज है, मतलब अगर इससे समझो तो 230 वोल्ट हो गया, और वी आई आई मतलब इनिशियल वोल्टेज है, इनिशियल वोल्टेज इसका कितना था, 220 वोल्ट था। सो आप फाइनली एक बात बोल सकते हो कि आउटपुट वोल्टेज जितना सा चेंज हुआ और इनपुट वोल्टेज जितना सा चेंज हुआ, इन दोनों का जो रेशियो है इसी को लाइन रेगुलेशन बोलते हैं, यानी कि आपका आउटपुट वोल्टेज चेंज हुआ 0.5 से, यानी कि SR का वैल्यू या जिसका नाम सोर्स रेगुलेशन है, SR वैल्यू निकालोगे तो कितना आएगा, 0.5 वोल्ट, ये चेंज इन आउटपुट वोल्टेज है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेल वी नॉट लिख सकते हैं, और इनपुट वोल्टेज कितना से चेंज हुआ, 10 वोल्ट से चेंज हुआ, यानी कि ये हो गया डेल वी आई। क्लियर है? सो इस तरीके से हम लोग लाइन रेगुलेशन को और सोर्स रेगुलेशन को कंप्लीट कर लिए हैं। इसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात है इसका यूनिट, इसका जो हम लोग अभी लाइन रेगुलेशन पढ़ रहे थे इसका यूनिट याद रखिएगा, इसका यूनिट होता है मिली वोल्ट बाई वोल्ट। अब कहोगे कि सर ये तो दोनों वोल्टेज का ही रिलेशन था, तो फिर आपने इसका यूनिट कैसे निकाल लिया? एक्चुअली क्या होता है, ये जो वोल्टेज होता है ये माइक्रो वोल्ट में चेंज होता है, बहुत मिनिमम, अगर अच्छे से एक